which is based on facial recognition and application of pattern recognition by Engineer Mohammed Awais, Assistant Professor at DHSFY University, Electrical Engineering Department. We are glad to have him on board today, and we are thankful, sir, for your presence. We'll start proceedings officially by recitation of some verses from Holy Quran. بسم الله الرحمن الرحيم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون صدق الله العلي العظيم I welcome all of you to today's session. We have participants from all across Pakistan and even from outside Pakistan, especially from Malaysia, Qatar. We have participants from India and even Iraq. So without any further ado, I would like to hand over the stage to Engineer Mohammed Awais for the proceeding of the seminar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Welcome and hello to this session on facial recognition. And this is Engineer Mohammed Awais, Assistant Professor, Department of Electrical Engineering. So I hope you all are able to see me, to see my screen. Please let me know if there is anyone who is not able to see me. Maybe students or the participants can raise their hands in case they are not able to hear me or if they are not able to view the slides. Sir, kindly again share your screen, sir. Sure. Just a moment. So now, can you see that? Yes, sir, it is visible. Okay, so let's proceed. Thank you so much for being with me. It's my honor to have you all with me for this session. So before I actually start the session, I would like to thank all the concerned departments, Department of Electrical Engineering here at DHSUFA, and the departments in PF KEET as well, the student bodies from both the universities, IEEE DSU student branch and IEEE PF KEET branch, and to Karachi section as well, for arranging these kind of technical activities. So I think now it's the time we start on with our topic. So before actually we get into the details, I would like to tell you that there are different topics, there are different techniques through which a facial recognition problem can be proved. But today we are going to have a look at one of the basic facial recognition algorithm that is called the PC eigenfaces method. Because the target of this
technical webinar is actually to introduce students, particularly the BE students or the undergrad students, towards facial recognition and towards the areas of pattern recognition and machine learning. I am actually a researcher in the area of control system primarily, but it's my another area of interest in which I occasionally work. So it's my honor to share my experience with you. So a detailed discussion on PC eigenfaces method will be provided here to all of the participants. And then towards the later part or towards the end of the session, the technique based on CNN will also be briefly discussed with you. But please remember that the main concern or the main target of this session is towards the PCA eigenfaces. And what are what is PCA eigenface and what is the technique, we shall discover that in this session, inshallah. Okay, now this is, let me introduce our team. Myself, Mohammed Uwais, and then we have engineer Anas bin Iftikhar, my colleague from DHS Ufa. It has been an honor to work with him and my other students who are actually there was some by mistake I was being muted, but I hope now you can hear me. Can anybody please confirm that they are able to hear me? Yes, sir. Anyone? Thank you so much. Thank you so much. Okay, then we have engineer Moiz Hassan, engineer Erin Amir Jalal, and engineer Amara Sheikh. So these are group members of research team. And today I have on board with me engineer Erin, who shall be actually taking on the second part of this presentation, that is the brief introduction about CNN based facial recognition technique. So now, before actually going into the facial recognition, as you can hear from the title, an application of pattern recognition, being an electronic engineer and electrical engineer, there are many students who are not actually exposed to this area of research, the machine learning or the pattern recognition. Towards the later part, like these days, we still find some courses related to machine learning, but in some universities, some institutes, the courses are missing. And that's why it's important to actually first provide an introduction towards pattern recognition. And then we will be able to actually relate the work that has been done using PCA method with the pattern recognition. So this is an overview and outline of what we are going to discuss today in this session, inshallah. Okay, so these are the material citation. Various resources have been used and the references have been provided. I'm extremely thankful to one of my PhD teacher, assistant professor, Commander Rana Hamad Raza from PNEC NEST, Pakistan Navy Engineering College NEST, who has been very kind to us during the course, and it has been an honor to learn from Sir Dr. Rana Hamad Raza. Okay, so let's begin with this topic of pattern recognition. We are going to have a brief introduction about what pattern recognition is and how we are going to relate pattern recognition with our face recognition work. So as you know that that these concepts of machine learning, they are actually coming from humans or from nature. As you can see, a human, when a baby is born, he or she is not actually able to do everything, or a very limited data set or very limited set of function. So what happens is that he or she learns from the experience, from the daily life experience. Even it applies on adults as well. It takes sometimes you go through various patterns, you go through various situations, and then you are able to learn what is right, what is wrong, and how to take the right decision. Okay, so for instance, if you want to memorize something to a student or to a kid, or you want to tell them how to do a certain thing, you will actually, the better part is, or the better idea is to expose the kid to that problem, that situation, and there the learning from that will be actually quite robust, and he or she will then be able to take right decision, appropriate decision in future based on the learning that he or she has done from the previous experience. So this is inherent actually in humans from nature, and these capabilities keep on increasing as we are exposed to more and more learning opportunities.
But when you talk about machines, machines do not have these learning abilities. So what you need to do is you need to train your machines. You need to train them just like you are training an adult. The machine needs to learn from the algorithm and then maybe then predict outcomes as accurately as possible. So generally most of the time I receive the request that the student generally want to actually have the session in Urdu. So is there anyone who is not comfortable with Urdu as a communication medium? So if there is any participant, I would like the participants to raise their hands if there is anyone who is not able to understand Urdu, because we are more concerned towards the BE students as compared to other students. The idea is to introduce this area to students and for them to make it as easy as possible. So yahan pe koi aisa student hai who is not comfortable with Urdu as communication medium? So I request the host if he is able to find anyone. I think no one, sir. Okay, so maybe we can continue with Urdu so that it is comfortable for all of you. ठीक है जी स्टूडेंट्स, सो ये चीज हमने यहाँ पे बात कर ली लर्निंग की. ठीक है, तो अब हम यहाँ पे बात करने जा रहे हैं कि किस तरीके से हमने मशीन को लर्न कराने. ठीक है, तो पैटर्न रिकॉग्निशन या मशीन लर्निंग के अंदर जब हम बात करते हैं, यहाँ पे आपका रोल आता है पैटर्न रिकॉग्निशन का या मशीन लर्निंग का व्हेन यू आर डीलिंग विद द मशीन्स. तो आपको करना ये होता है कि आपको वो एल्गोरिथम्स अपने मशीन को लर्न कराने होते हैं. ठीक है, तो द टारगेट इज टू आइडेंटिफाई एंड एक्सट्रैक्ट पैटर्न्स ऑफ इंटरेस्ट फ्रॉम द सराउंडिंग. यानी आपकी इर्द गिर्द जो चीजें हो रही हैं उसको आप वहां पे आप चीजों को आइडेंटिफाई कर सकें कि फॉर इंस्टेंस अगर आप देखते हैं कि एक ये गाड़ी है या एक ये सीट है, तो वो द पर्सन शुड बी एबल टू एक्चुअली आइडेंटिफाई और साथ साथ उनको एक्सट्रैक्ट भी कर सके उनसे फीचर्स क्या चीजें. इसके ऊपर हम अभी आते हैं कि फॉर इंस्टेंस अगर आप गाड़ी की बात करते हैं तो आपको मालूम है गाड़ी की एक सर्टेन शेप होती है. ठीक है, सो डिफरेंट होती है, हैचबैक गाड़ियां होती हैं, आपके पास बड़ी गाड़ियां होती हैं, छोटी गाड़ियां होती हैं. तो वहां से पैटर्न्स ऑफ इंटरेस्ट से मुराद यहाँ है कि अगर हम गाड़ियों में डील कर रहे हैं तो आप सराउंडिंग में अगर एक रोड है तो वहां पे आप गाड़ी को अलग से रिमूव कर सकें और उसके बाद फिर आप पॉसिबल डिसीजन ले सकें कि फॉर इंस्टेंस कि दिस इज अ 4x4 और इट इज जस्ट नॉर्मल कार. ठीक है, सो दिस वॉज जस्ट एन एग्जाम्पल. सो दिस इज वट वी आर गोना सी टूडे इन दिस वर्कशॉप. सो अगर आप पैटर्न की बात करते हैं तो पैटर्न हम किसी भी ऐसी एंटिटी को कहते हैं जिसको आप डिफाइन कर सकें प्रॉपरली बाय गिविंग अ नेम. फॉर इंस्टेंस अगर आप बात करते हैं, ह्यूमन फेस इज अ पैटर्न एज यू कैन सी. ठीक है, यहाँ पे फेस नहीं दिखाया गया बट फॉर इंस्टेंस यू कैन सी मी. तो दिस फेस माई सेल्फ, इट्स माई फेस इज एक्चुअली अ पैटर्न. आप देखते हैं कि यू हैव एवरी ह्यूमन हैज टू आईज, यू हैव अ नोज, यू हैव कॉमन फीचर्स, सो देर इज अ पैटर्न एसोसिएटेड विद इट. ठीक है, फिंगरप्रिंट इमेज में आप देखते हैं वहां पे पैटर्न है, हैंड रिटन वर्ड्स के अंदर यू हैव अ पैटर्न. सो एक सर्टेन पर्सन की राइटिंग स्टाइल को आप एनालाइज कर सकते हैं. डीएनए पैटर्न की बात करते हैं, दैट इज अ पैटर्न. एंड व्हेन यू टॉक अबाउट पैटर्न रिकॉग्निशन, तो यहाँ पे इट इज एक्चुअली हम यानी ये स्टडी करना है कि किस तरीके से हम अपने एनवायरनमेंट को ऑब्जर्व कर सकते हैं और ऑब्जर्व करने के बाद उससे लर्न करना है कि ओके जी हमने ये एनवायरनमेंट देख लिया. फॉर इंस्टेंस अगर हम फेस ट्रेनिंग की बात करते हैं तो आपने अपने सिस्टम को ट्रेन कराना है कि किस तरीके से उसने फेस को डिटेक्ट करना है और फेस को कैसे आप एक्चुअली बता रहे हैं, किन किन पैरामीटर्स, किन फीचर्स के जरिए आप अपने फेस को डिफाइन कर रहे हैं. एंड जब एक दफा आपने ये ट्रेनिंग कर ली उसके बाद दूसरा पार्ट आता है, यू हैव टू मेक अप्रोप्रिएट डिसीजन लेटर ऑन कि अगर बाद में अगर आपने किसी पर्सन को डिटेक्ट कराना है, दैट इज बेसिकली कॉल्ड ट्रेनिंग. सो देयर आर टू पार्ट्स, फर्स्ट यू ट्रेन, आप अपने एल्गोरिथम सिखाते हैं मशीन को और उसके बाद आप टेस्ट करते हैं. ठीक है जी, सो व्हेन आई टॉक अबाउट टेस्ट दैट मीन्स यू हैव टू मेक अप्रोप्रिएट डिसीजन. फॉर इंस्टेंस अगर आप फेस में बात करते हैं तो इफ यू हैव अ डेटा सेट जिसको हम आज देखेंगे इंशाल्लाह, तो जो अब आपके पास एक टेस्ट इमेज आ रहा है, यू हैव टू आइडेंटिफाई, यू हैव टू टेक द डिसीजन कि ये चेहरा किस पर्सन से रिलेट करता है. डज इट रिलेट टू मोहम्मद वेस, डज इट रिलेट टू मिस्टर एक्स और मिस एरिन फॉर इंस्टेंस. ठीक है, सो दैट डेफिनेशन बात करते हैं तो बुक अंदर डिफरेंट बुक्स में आपको डिफरेंट डेफिनेशन मिल कुछ मैंने आपसे फिजिकल ऑब्जेक्ट और इवन टू वन ऑफ सेवरल प्री स्पेसिफाइड कैटेगरीज. अब मैं इसको रिलेट करता हूँ अपने फेस रिकॉग्निशन इशू के साथ. तो जब हम फेस के अंदर आप बात करते हैं
तो आपके पास हर जो पर्सन वो एक कैटेगरी है, वो एक क्लास है, ठीक है, कि मोहम्मद वैस की क्लास है। तो अब आप कि जब आपको एक टेस्ट इमेज को लेंगे, कोई एक फेस लेंगे, यू हैव टू आइडेंटिफाई, आपको असाइन करना होगा कि ये फेस किस कैटेगरी में लाई करता है, यानी कि किस इंसान का है, मोहम्मद वैस का है या किसी और का है, ठीक है। सिमिलरली दूसरी डेफिनेशन में भी ये चीज आपको होगी, जिसमें लर्निंग आपको बताई जा रही है कि गिवन सम एग्जांपल्स ऑफ कॉम्प्लेक्स सिग्नल्स एंड द करेक्ट डिसीजन फॉर देम, क्योंकि आपने पहले करेक्ट डिसीजन सिखाने हैं मशीन को, जैसे आप बच्चे को सिखाते हैं, बच्चे को सिखाते हैं मेथड्स डिफरेंट हो सकते हैं हर बच्चे को सिखाने के, आप सिखाते हैं उसके बाद मेक डिसीजंस ऑटोमेटिकली फॉर अ स्ट्रीम ऑफ फ्यूचर एग्जांपल्स। जब छोटा बच्चा सीखता है तो उस वक्त क्या होता है आपके पास, आप उसे सिखाते हैं कि बेटा ये देखिए कि दिस इज अ पेंसिल, दिस इज रेड, दिस इज ब्लू, दिस इज ग्रीन, आप कई बार सिखाते हैं, उसे लर्न कराते हैं। उसके बाद जब वो एक दफा लर्न कर लेता है तो ही और शी दैट पर्सन इज एबल टू टेक डिसीजन ऑटोमेटिकली इन फ्यूचर। सो आई होप इससे आपको थोड़ा एक आइडिया होगा कि व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट पैटर्न रिकॉग्निशन। ये कुछ एग्जांपल्स हैं, एप्लीकेशंस हैं पैटर्न रिकॉग्निशन की, ठीक है। आप रेफरेंसेस जो मैंने प्रोवाइड किए वहां पे आपको ये तमाम टेक्स्ट मिल जाएगा वहां से, ठीक है। सो डिफरेंट कैटेगरीज है जिनमें पैटर्न रिकॉग्निशन में काम होता है, ठीक है। सो मेडिकल साइड के ऊपर, मिलिट्री के ऊपर, इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन, बायोमेट्रिक में बात करते हैं तो आपके पास आयरिस है, आपके पास फिंगरप्रिंट्स हैं, आपके पास फेस है। आप स्पीच रिकॉग्निशन में बात करते हैं, आप इसके डॉक्यूमेंट एनालिसिस के लिए आप यूज कर रहे होते हैं, ठीक है, कि OCR को यूज करते हुए किस तरीके से एक रिटन जो हैंड रिटन है उसको कैसे आप कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो देयर आर फाइनाइट एरियाज इन विच यू फाइंड एप्लीकेशन ऑफ पैटर्न रिकॉग्निशन, पर्टिकुलरली विद एडवांसमेंट ऑफ न्यू मशीन लर्निंग टेक्निक्स। सो आज जो हम जिस एप्लीकेशन की बात करें, दैट इज बायोमेट्रिक रिकॉग्निशन, और बायोमेट्रिक में भी हम बेसिकली फेस को देख रहे हैं। अब यहाँ पे आपको ये बायोमेट्रिक की कुछ चीजें मैंने, ठीक है, सो देयर कैन बी डिफरेंट एग्जांपल्स ऑफ बायोमेट्रिक्स, वी शैल बी डीलिंग विद फेस रिकॉग्निशन। आप इसी तरीके से आपने स्टूडेंट्स की प्रोजेक्ट्स देखे होंगे जिसके अंदर स्टूडेंट्स नंबर प्लेट्स को डिटेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है, कि नंबर प्लेट्स को डिटेक्ट करने हैं और उसके बाद यू कैन टेक बेसिकली डिसीजंस, ठीक है। सो देयर आर इनफाइनाइट, जैसे मैंने कहा बहुत सारी हैं आपके पास एप्लीकेशंस, कुछ मैंने आपको यहाँ दिखाई है। हैंड राइटिंग को आप डिटेक्ट कर सकते हैं, आप जो है फेस जो फिंगरप्रिंट का डाटा है उसको भी एनालाइज कर सकते हैं। चलिए जी, अब देखें इट वाज क्वाइट इजी कि अगर हम डायरेक्ट फेस रिकॉग्निशन पे बात कर चले जाते, लेकिन हम रेलेवेंस नहीं बना सकते थे कुछ चीज़ों की। मेरा मकसद आपको सिर्फ फेस रिकॉग्निशन के ऊपर लेकर नहीं आना है। फेस रिकॉग्निशन इज जस्ट एन एरिया ऑफ पैटर्न रिकॉग्निशन। अब पैटर्न रिकॉग्निशन की तरफ आपको इंटरेस्ट डेवलप कराना है, क्योंकि जनरली जो इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट्स होते हैं, देयर आर सम मिसकंसेप्शंस एट टाइम कि आपने एक सर्टेन एरिया के अंदर ही काम करना है, एंड अ सर्टेन एरिया बिलोंग्स टू अनदर डिपार्टमेंट और अनदर फील्ड ऑफ इंटरेस्ट। सो दैट्स नॉट लाइक दैट, ठीक है। सो इवन विद योर इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल बैकग्राउंड और द मैकेट्रॉनिक्स बैकग्राउंड, यू कैन वर्क ऑन पैटर्न रिकॉग्निशन, मशीन लर्निंग एंड डिफरेंट एरियाज। सो लेट्स हैव एन एग्जांपल ऑफ अ फिश प्रोसेसिंग प्लांट। ये बड़ी एक मशहूर एग्जांपल है। आप अगर मशीन लर्निंग की पैटर्न रिकॉग्निशन की एक अच्छी बुक है फ्रॉम डूडा एंड हार्ट, जो मैंने रेफरेंसेस में प्रोवाइड की हुई है, बेसिकली वहां से ड्राइव्ड है। सो लेट्स हैव अ लुक एट दिस एग्जांपल। यहां हो क्या रहा है हमारे पास? सो इसमें हमारे पास क्या है कि वी हैव अ प्लांट जिसमें हमारे पास यहां पे, इफ आई कैन शो यू, सॉरी जस्ट अ मोमेंट, या सो दिस इज अ कन्वेयर बेल्ट जिसके ऊपर आपके पास डेटा आ रहा है, ठीक है जी। और डेटा में क्या है आपके पास? बेसिकली आपके पास फिश आ रही है, और वी आर अज्यूमिंग दैट वी आर ओनली हैविंग टू काइंड ऑफ फिश, वन इज द सैल्मन एंड द अदर इज सी बेस, ठीक है। और ये आपके पास आप देख सकते हैं दो डिफरेंट कलर में आपको दिखाई हुई है। एंड नाउ वी हैव टू कैटेगराइज, वी हैव टू क्लासिफाई द टाइप ऑफ फिश, और अकॉर्डिंगली हमने डिसीजन लेने इनको सेपरेट करने फॉर डिफरेंट, फॉर सेपरेट पैकेजिंग, ठीक है। आजकल ये काम ऑटोमाइज हो रहा है, ऑटोमेट हो रहा है, कि आप किस तरीके से इनको ऑटोमेटिकली कर सकते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन जो हमने दी है वो पैटर्न रिकॉग्निशन की दी है। सो यू हैव अ कंप्यूटर विजन सिस्टम। अगर आप इस ऑटोमेशन सिस्टम की बात करते हैं तो यहाँ पे आपके पास ये कैमरा है जिसकी बेसिस के ऊपर हम CV कंप्यूटर विजन की कुछ मेथड्स लगाकर इसको डिटेक्ट कर रहे होंगे। एंड वंस दिस इमेज हैज बीन, दिस इमेज ऑफ द फिश हैज बीन डिटेक्टेड, वी हैव अ कंप्यूटर जिसके अंदर हमने अपने लर्निंग एल्गोरिथम डेवलप किए हुए, ठीक है। एंड दिस इज कनेक्टेड विद दिस रोबोटिक आर्म। सो द आर्म, रोबोटिक आर्म विल टेक द डिसीजन एज पर द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द कंप्यूटर, ठीक है जी। तो कंप्यूटर की तरफ से सिग्नल आना है कि आपने इस फिश
उसको लेफ्ट पे करना है या राइट पे करना है, आपके पास कन्वेयर बेल्ट पे सेलमन होगी और दूसरी तरफ यू शैल हैव द सी बेस। अच्छा जी, सो ये हमारे पास प्रॉब्लम है कि एक फिश आ रही है हमारे पास एंड टू सॉल्व फिश ऐसे चाहिए क्योंकि तरफ आ रही हो, सी बेस भी वहीं आ रही हो, दोनों अलग अलग हमने करनी, ऑटोमेट करने सिस्टम को। हमने अजम्पशन शुरू से यही लिया कि हमारे पास सिर्फ वी हैव ओनली टू काइंड ऑफ द फिश, द सी बेस एंड द सेलमन। ओके जी, सो अब हमारे पास जो डिसीजन साइकिल है या डिसीजन जो प्रोसेस है वो क्या है उसको जरा देख लेते हैं। डिसीजन प्रोसेस में ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं विच आर इम्पॉर्टेंट फॉर यू, जो आपको डिसीजन लेना होगा। सो ये कोई क्वेश्चंस हैं, फाइंड आउट द आंसर्स। सो व्हाट काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन, वो क्या इंफॉर्मेशन हो सकती है जिसकी बेसिस के ऊपर हम इनको सेपरेट कर सकें या हमें पता चल सके कि ये दिस इज सी बेस एंड दिस इज सेलमन, क्योंकि हम सिस्टम को ऑटोमेट करा रहे हैं, मशीन लर्निंग के जरिए करा रहे हैं काम, ठीक है, यूजिंग कंप्यूटर विजन एंड पैटर्न रिकॉग्निशन। सिमिलरली देन क्या इश्यूज आ सकते हैं हमारे पास सेंसिंग के दौरान, ये कंप्यूटर विजन का एरिया आता है बेसिकली, जो इश्यूज आते हैं सेंसिंग में उसमें हम नहीं जा रहे होंगे आज, लेकिन मैं इस ऑटोमेशन को आपको एग्जांपल को समझाने की कोशिश करूँ, ठीक है। एंड प्रोसेसेस क्या होंगे हमारे पास ओवरऑल। सो अगर आप इंफॉर्मेशन में बात करते हैं तो पार्टिसिपेंट्स वी नीड टू हैव द इंफॉर्मेशन, वी कैन यूज इंफॉर्मेशन लाइक द लेंथ ऑफ द फिश, द विड्थ ऑफ द फिश, द नंबर, शेप ऑफ एटसेट्रा, ठीक है। और इश्यूज क्या आ सकते हैं हमारे पास, ऑब्वियसली लाइटिंग कंडीशंस हो सकती हैं, पोजीशन हो सकती है, कन्वेयर पे फिश प्रॉपर पोजीशन पे आई है या नहीं आई है, उसके लिए नेसेसरी आप डिसीजन लेने होंगे, पहले को अरेंजमेंट करनी होगी, ठीक है। कैमरा नॉइज अगर आ रही है तो उसे कैसे ओवरकम करना है, बेसिकली प्री प्रोसेसिंग के स्टेप्स हैं जो कंप्यूटर विजन की टेक्निक्स को यूज करके आपको ओवरकम करने होंगे। सो अगर हम स्टेप्स की बात करते हैं तो ये हमारे पास एक ब्रीफ समरी है कि हमने करना क्या होगा। वी हैव टू कैप्चर द इमेज, इमेज कैप्चर करने के बाद फिश को आइसोलेट करना होगा कि एक, यानी एक सिर्फ एक फिश आ रही हो, यू हैव टू मेक श्योर कि एक फिश अलग से आ रही है, यू हैव टू टेक मेजरमेंट्स एंड देन मेक डिसीजंस। सो मैं कोशिश करता हूं कि इस इंट्रो को थोड़ा जल्दी से आगे स्किप करूं सो दैट हम फेशियल रिकॉग्निशन के टॉपिक के ऊपर आ सकें। सो प्लीज बेयर विद मी, मैंने कोशिश ये की है कि आपको एक डिटेल्ड एनालिसिस प्रोवाइड की जाए और हम बिल्कुल एक ब्रीफ बात ना करें, टेक्निकल टर्म्स में बात करें और आपको एक पूरा कंसेप्ट हो जाए कि व्हेन यू आर डन विद दिस सेशन you have some valid information that you can actually apply. So for instance, if we, let's get back to this example, this problem. For instance, we know that the length of, for instance, sea bass is, it's longer than a salmon. ठीक है जी, तो हमें ये पहले से पता है, ये कुछ information, we need prior information. ठीक है, probability का बहुत काम होता है, आप जब भी statistics में आते हैं और जब भी आप machine learning pattern recognition side में आते हैं तो probabilistic model होते हैं आपके पास। So let's assume that we know that sea bass is longer. तो अब हम for instance अब इसको as feature के तौर पे ले सकते हैं। Pattern recognition के दो काम है students, sorry participants, some of you may be students, some of you may be pass out and graduates. So दो problem है हमारे पास। The first is called identifying the features. You have to extract features from the data. किस वो कौन सी information है that you are going to use? And the second part is to take necessary decision, ठीक है कि ये सेलमन है या सी बेस है, उसके लिए हम decisions लेते हैं। वहाँ पे इस process को कहते हैं classification basically, ठीक है, we use some classifiers that ensures कि correct decision has been taken, ठीक है। चलिए let's proceed. So अगर हम कहते हैं कि हम सिर्फ length को use करते हैं as a feature, तो हमारे पास कुछ इस type का data आता है, ठीक है, तो जो आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। So अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सी बेस जो है यहाँ पे आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं और जो ब्लैक है दैट इज रिप्रेजेंटिंग सेलमन। काउंट वाई एक्सिस पे आपके पास काउंट है और एक्स एक्सिस पे आपके पास लेंथ के फीचर है। तो ये एल स्टेरिक जो लिखा हुआ है, दिस इज बेसिकली द पॉइंट जहां पे हमने बेसिकली डिसीजन लेना है, दैट इज द थ्रेशोल्ड वैल्यू, कि अगर एल स्टेरिक से वैल्यू ज्यादा है तो हम कहेंगे कि सी बेस है और अगर एल स्टेरिक से कम है तो हम कहेंगे सेलमन है। लेकिन एज यू कैन सी यहाँ पे आपको नजर आ रहा है कि जरूरी नहीं है कि आपके पास हमेशा सी बेस विल बी मोर इन लेंथ एज कम्पेयर टू सेलमन। यानी मैं कह रहा हूँ सी बेस जरूरी नहीं है कि आपके पास हमेशा उसकी लेंथ ज्यादा हो, ओकेजनली देर आर चांसेस कि कुछ फिश जो होंगी वो आपके पास उनकी लेंथ हो सकता है कि सेलमन या जो थ्रेशोल्ड की वैल्यू आपने सेट की उससे कम हो। सो हियर यू सी द ओवरलैपिंग इज देयर, इनफैक्ट अ लार्ज ओवरलैपिंग इज देयर, तो दिस इज नॉट प्रॉपर क्लासिफिकेशन, ठीक है। अब मैं इसको रिलेट किस तरीके से कर रहा हूँ, दैट इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब फॉर इंस्टेंस आप कहते हैं कि नहीं,
अब हमने लेंथ के बेसिस पे कर लिया, अब लेट सपोज हम लाइटनेस के लाइटनेस इज अनदर पैरामीटर, इज अनदर फीचर, तो लाइटनेस के बेसिस के ऊपर भी हम डिसीजन ले सकते हैं. सो लाइटनेस के बेसिस के ऊपर हमने क्लासिफिकेशन की है, वो आपको यहाँ नजर आ रही है. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो ये रेड है, ये आपके पास यहाँ पे बहुत ज्यादा काउंट नजर नहीं आ रहा, जो पहले आपके पास काफी ज्यादा अब कम हो चुका है. सो मे बी अगर आपको सिर्फ एक फीचर लेना है, यानी ओनली यू हैव टू टेक द डिसीजन ऑन द बेसिस ऑफ अ सिंगल फीचर, then maybe lightness is much better than the length. But still, even with lightness, there are chances that you may be taking some incorrect decisions. इसको मैं एक और example से बता देता हूँ जो students की understanding से. So for instance, हमारे अगर हमने ये identify करना, I was having a discussion with one of my student today, कि how do you classify a good student? Or how you define a student who is good? So there are different points. या अगर कोई evaluator है, वो किसी CV को देख रहा है, तो वो क्या सिर्फ एक फीचर के ऊपर लेता है इन्फॉर्मेशन, या वो मल्टीपल लेता है? ठीक है, जब आप सीवी अपनी भेजते हैं आगे, सो इट्स नॉट ओनली जस्ट योर सीजीपीए. सो इफ सीजीपीए ओनली अलोन मे बी यूज्ड कि जिनकी सीजीपीए अच्छी है वो बहुत अच्छे स्टूडेंट्स हैं, बट देर आर चांसेस कि ये डिसीजन गलत भी हो सकता है. ठीक है, मे बी सम ऑफ द स्टूडेंट्स आर लैकिंग द प्रैक्टिकल स्किल्स इवन व्हेन दे हैव गुड जीपीए. ठीक है, सो दिस इज अ डिबेटेबल पॉइंट, लेट्स नॉट गेट इनटू द in the complexity of this issue. I'm just trying to give you some example ki aapko tamam characteristic dekhni padegi. aapne do teen features ko generally hum use karte hain ki aap cgp use kar li, aapne unke practical skills use kar li, aapne unki profile mein bache features dekhe, theek hai, and then you are able to take a much better decision. So my point here is this, that agar aap sirf ek feature ko use karte hain, there are chances ki aap galat decision le le, theek hai. So generally hamare paas we take multiple features. So for instance, हम lightness और width दोनों को मिलाकर use कर सकते हैं, तो then lightness and width दोनों की information को हम use करें और उसकी basis के ऊपर we shall be classifying. तो ये दो points क्या हो गए मेरे पास, these are defined as my features. ये वो features हैं जिनकी basis के ऊपर मैं अपने system को, algorithm को learning करवाऊंगा. ठीक है, so उसने lightness check करनी है, उसने width check करनी है, और together these two, when you write them in a vector form, these are called the feature vector. यहाँ पे आपके पास दो feature हैं, तो ये जो span होगा इनका feature space का, that will be a two dimensional span. जैसे जैसे features बढ़ाते जाएंगे, dimensionality बढ़ती जाएगी. Higher dimensionality पे जाने के अलग challenges हैं, वहाँ पे हम आज नहीं आ रहे. अब यहाँ पे आप देखें, अब ये हमारे पास, अब यहाँ पे देखें decision, ये जो आपको बीच में line नजर आ रही है, students have a look. ये देखिए जो आपके पास ब्लैक लाइन है, दिस इज बेसिकली द डिसीजन बाउंड्री. ये बताते हैं कि आपके पास क्लासिफाई कर रहा है कि लेफ्ट साइड के ऊपर सब सेलमन है और राइट साइड के ऊपर आपके पास क्या है, दिस इज सी बेस. और आप देख सकते हैं यहाँ कंपैरेटिवली हमारे पास बेहतर रिजल्ट्स हैं, ऑल्दो यू कैन स्टिल सी कि देयर आर सम आउटलायर्स, कि कुछ आपके पास सेलमन सी बेस में नजर आ रही है और कुछ आपके पास सी बेस सेलमन में नजर आ रहे हैं. ठीक है, तो ये जो आपको ब्लैक लाइन नजर आ रही है, दिस इज बेसिकली classification, and this is defined by an equation. It can be a polynomial equation, for instance. ठीक है, so अगर आप ये चाहते हैं, for instance, ये जो आपको कुछ outliers नजर आ रहे हैं दोनों side पे, इनको आप चाहते हैं कि खत्म कर दिया जाए, for that you need to increase the complexity of your decision boundary. This is called the decision boundary or the classifier. ठीक है, अब यहाँ पे देखें, it's a very complicated basically decision boundary, complex कहना चाहिए. ठीक है, और ये एक हायर ऑर्डर पॉलिनोमियल की तरफ जा रहे हैं, तो लेट्स स्टिक विद दिस. लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है, बहुत बेहतर, रिमेंबर ये जितना भी डेटा है पार्टिसिपेंट्स, दिस इज फ्रॉम अवर ट्रेनिंग डेटा सेट. ठीक है, ड्यूरिंग ट्रेनिंग हमने तमाम डेटा सेट प्रोवाइड किए और उसकी बेसिस के ऊपर ये लर्न किया उसने. ठीक है, लेकिन जरूरी नहीं है कि आपके पास डेटा बिल्कुल उसी तरीके से आ रहा हो टेस्ट में जैसे आपके पास यहाँ पर हो. सो अगर आप कॉम्प्लेक्सिटी को बढ़ाते हैं यहाँ पर, तो वो ट्रेनिंग डेटा के ऊपर तो बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा आपको, लेकिन वो बहुत जेनरिक नहीं रहेगा आपके पास. ठीक है, सो जेनरिक से मुराद ये है कि आपके पास जब एक टेस्ट आएगा रैंडम, चांस आर दैट के वो मेजॉरिटी ऑफ द टेस्ट इमेजेस मे नॉट बी करेक्ट, डिसीजन मे नॉट बी टेकन फॉर दोस. एट टाइम्स बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स डिसीजन बाउंड्रीज को अवॉइड करते हैं या उसकी एडवांस टेक्निक्स के ऊपर आते हैं. सो गुड कॉम्प्रोमाइज फॉर इंस्टेंस कैन बी दिस डिसीजन बाउंड्री जो आपने यहाँ देखे. सो इनकी पूरी आपको डिटेल एनालिसिस करनी पड़ती है, देयर आर डिटेल इक्वेशन, देयर डिफरेंट मेथड्स, आई एम नॉट गोइंग इनटू द डिटेल. नाउ इज द टाइम टू मूव ऑन टू अवर एप्लीकेशन. सो आई होप आपको यहाँ से दो चीजें पता चल गई हैं,
कि हमें रिपीट करना दो काम करने, वी हैव टू डू टू स्टेप्स. द फर्स्ट इज टू एक्सट्रैक्ट फीचर्स. यहाँ पे जैसे इस एग्जांपल में हमने कौन से दो सेट्स किए थे, कौन से दो फीचर्स थे, लेंथ एंड विड्थ, ठीक है जी. और हमने एक डिसीजन लिया था, ये डिसीजन यहाँ पे आपको डायरेक्ट दिखाया गया था, ठीक है. दिस कैन बी थ्रू सम इक्वेशन व्हिच विल बी इन टर्म्स ऑफ एक्स वन और एक्स टू, फॉर इंस्टेंस, वेयर एक्स वन मे बी द विड्थ एंड एक्स टू मे बी द लाइटनेस. सो नाउ वी मूव ऑन टू अवर एप्लीकेशन. एप्लीकेशन से देख लेते हैं, आई थिंक ये चीज मैं मिस कर गया था. दिस इज द वर्कफ्लो, आप देख सकते हैं. दिस इज काफी आपको आसानी से चीज समझ में आ जाएगी. वही चीजें जो हमने बात की है, सबसे पहले आपको अपने सिस्टम को ट्रेन कराना पड़ता है, जो आपको ऑन द राइट साइड ऑफ योर स्क्रीन यू कैन सी दैट. सो ट्रेनिंग डेटा, ठीक है, जैसे आप बच्चे को सिखाते कि सीखो. प्री प्रोसेसिंग, एट टाइम्स यू मे नीड सम प्री प्रोसेसिंग, कि आपको फॉर इंस्टेंस अगर फेस को प्रोवाइड करना है तो फेस में बैकग्राउंड रिमूव करना है, फॉर इंस्टेंस सेगमेंटेशन करनी है, डेटा में से सिर्फ फेस को रिमूव करना है, सो यू मे नीड सम प्री प्रोसेसिंग. एंड देन यू हैव टू एक्सट्रैक्ट फीचर्स. अब हम देखते हैं फीचर्स किस तरीके से, ठीक है. फीचर एक्सट्रैक्शन के डिफरेंट मेथड्स हैं, डिफरेंट प्रोसीजर्स हैं. आज का जो हमारा मेथड है वो पीसीए है, बेसिकली प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस. वी शैल सी के किस तरीके से हमने करना है. ओके जी, वंस यू हैव द फीचर्स, थ्रू दिस फीचर्स यू एक्चुअली ट्रेन योर सिस्टम, ठीक है. योर सिस्टम लर्न्स एंड अ मॉडल इज ऑब्टेन्ड, आपके पास एक मॉडल आ चुका है एंड दैट मॉडल इज सेव्ड. अब अगर आप टेस्ट में आते हैं तो दिस ऑन योर लेफ्ट साइड इज टुवर्ड्स द टेस्ट. सो आपके पास कोई रैंडम डेटा आता है, ठीक है. आप डेटा एक्वायर करते हैं, फॉर इंस्टेंस थ्रू अ कैमरा. डेटा एक्विजिशन की अगर आप बात करते हैं तो यहाँ पे आप कैमरे के जरिए से एक तस्वीर लेंगे. प्री प्रोसेसिंग की आपको जरूरत हो सकती है कि आप फेस, सिर्फ जो फेस का एरिया है उसको रिमूव करें डेटा से, एंड देन एक्सट्रैक्ट फीचर्स आउट ऑफ इट. वंस यू हैव द फीचर्स ऑफ द टेस्ट इमेज, व्हाट यू नीड टू डू, यू नीड टू हैव अ क्लासिफाइंग क्लासिफायर, ठीक है. अ क्लासिफायर विल डिसाइड कि ये जो टेस्ट इमेज है दिस मैचेस विद इमेज ऑफ दैट पर्सन, ठीक है, एंड अकॉर्डिंगली डिसीजन विल बी टेकन. ओके जी, हो सकता है आप थोड़ा सा, आई होप थोड़ा आप बोर ना हो गए. यहाँ पे अभी तक हमने पैटर्न रिकॉग्निशन की बात की है, बट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट कि हम इस पॉइंट को रिलेट कर सकें. बेसिकली मेरा खुद भी अपना इंटरेस्ट टू आफ्टर पैटर्न रिकॉग्निशन ही हुआ है. सो आई स्टडीड अ कोर्स ऑफ पैटर्न रिकॉग्निशन एंड उसके बाद माय इंटरेस्ट डेवलप टूवर्ड इन दिस एरिया, ठीक है जी. सो लेट्स स्टार्ट डिस्कशन ऑन फेस रिकॉग्निशन. तो जब हम फेस रिकॉग्निशन की बात कर रहे हैं तो हमारा जो प्रॉब्लम क्या है कि वी हैव टू आइडेंटिफाई कि ये फेस डिटेक्शन, अच्छा प्रॉब्लम पे आने से पहले वी नीड टू नो क्या इश्यूज क्या है यहाँ पे. इस फेस डिटेक्शन इज फेस रिकॉग्निशन द सेम, क्या ये सेम है? तो आंसर टू दिस इज नो, दे आर डिफरेंट, ठीक है. फेस डिटेक्शन जनरली जब आप एक पूरे सोल्यूशन में आते हैं तो दोनों चीजें एक साथ आ रही होती हैं, लेकिन अगर आप किसी एक टॉपिक पे बात करना चाहते हैं तो ये दोनों अलग अलग है. फेस डिटेक्शन की अलग टेक्निक्स है, फेस रिकॉग्निशन की अलग टेक्निक्स है. आज का जो हमारा कंसर्न है वो फेस रिकॉग्निशन के ऊपर है. डिटेक्शन के ऊपर फिर हम किसी और वक्त मौका मिले तो बात कर सकते हैं, फिलहाल हम सिर्फ फेस रिकॉग्निशन पे बात करेंगे, ठीक. सो नाउ आफ्टर फेस रिकॉग्निशन, दिस हैज बीन आइडेंटिफाइड दैट वी नीड टू वर्क ऑन फेस रिकॉग्निशन. वी नीड टू नो कि जो आपके पास इमेज आ रहा है, टेस्ट इमेज, कोई भी रैंडम इमेज है, वो आपके डेटा सेट में से किसका है, और अगर किसी का भी नहीं है तो उसको किस तरीके से आपको डिस्कार्ड करना है, ठीक है. सो इसकी एप्लीकेशन डिफरेंट जगह आपको मिलती है. आप अटेंडेंस सिस्टम के ऑन अटेंडेंस, कोई हार्डवेयर सेटअप के जरिए से आप वंस यू एक्वायर द फेसेस ऑफ द स्टूडेंट्स देन यू कैन डिसाइड कि ये कौन सा स्टूडेंट है और ये कौन से स्टूडेंट्स है. मे बी कुछ और जगहों पे सुपरवाइजरी कंट्रोल ऑफिस के अंदर, सेंसिटिव एरियाज के अंदर, जहाँ पे आपको ऑटोमेट करना है, जहाँ पे आपको सिक्योर करना है सिस्टम के, ओनली जो ऑथराइज पर्सनल है वो आ सके, ठीक है. तो फेस का डाटा आप यूज कर सकते हैं वहां पे, ठीक है जी. सो यहाँ हर प्रॉब्लम के साथ, हर रिसर्च प्रॉब्लम के साथ यहाँ पे भी प्रॉब्लम्स हैं, और जो बेसिक प्रॉब्लम्स हैं जब आप फेस रिकॉग्निशन में आते हैं, कुछ आपके पास चैलेंजेस हैं, उनमें से यहाँ हाईलाइट हुए हैं. पोस्चर है, ऑक्लूजन है, इल्यूमिनेशन ऑन अपीयरेंस है. एंड प्लीज रिमेंबर कि हर टेक्निक की देर आर लिमिटेशंस टू ईच एंड एवरी टेक्निक, ठीक है. कुछ आपके पास एडवांस टेक्निक है, कुछ बेसिक है. आज हम एक बेसिक टेक्निक की बात कर रहे हैं. सो वंस यू गेट टू नो दिस बेसिक टेक्निक एंड इफ यू आर एबल टू एक्चुअली इम्प्लीमेंट दिस सिस्टम, बेसिकली जो रिसोर्सेज मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, आई एम कॉन्फिडेंट कि आप अपने सिस्टम के ऊपर खुद काम कर सकते हैं, ठीक है. वर्क ऑन दैट एंड देन मे बी यू कैन मूव ऑन टू सम मोर एडवांस टेक्निक्स. ओके जी, सो वर्क फ्लो की अगर हम बात करते हैं किसी भी फेशियल रिकॉग्निशन की ओवरऑल वर्क फ्लो में, तो यू हैव टू एक्वायर द इमेज,
बिल्कुल जैसे हमने पीछे पैटर्न रिकॉग्निशन में बात की थी, वंस यू हैव द इमेज यू हैव टू डिटेक्ट द फेस आउट ऑफ द इमेज, ठीक है, एंड वंस यू हैव द फेस इमेज यू हैव टू रिकॉग्नाइज वेदर द फेस मैचेस समवन इन द डेटा सेट और द फेस नीड्स टू बी रिजेक्टेड. और आज के वेबिनार के अंदर जिस एग्जाम्पल की हम बात कर रहे हैं, जिस टॉपिक पे हम कर रहे हैं, दैट इज फेस रिकॉग्निशन. सो फेस रिकॉग्निशन के ऊपर हम डिटेल में आ रहे हैं. फेस डिटेक्शन फॉर इंस्टेंस, या आप एक एग्जाम्पल देख रहे हैं, ठीक है, तो आपको यू हैव टू identify the faces in the image and then separate this data from the other information. So this is basically face detection problem. ठीक है, and face recognition के अंदर हमें identify करना होगा कि whether the face belongs to a known face or it doesn't belong to anyone. ठीक है, so वो recognition algorithm कौन से है उसको अभी हम देख लेते हैं. ये कुछ different background research है जो पहले बहुत से लोगों ने इस area में की हुई है. ठीक है, अब बिल बात करते हैं तो आपके पास डीप फेस है जो फेसबुक ने टेक्निक प्रोवाइड की. ठीक है, और यहाँ पे एक एग्जांपल की बात करते हैं विच वाज एक्चुअली प्रेजेंटेड बाय टर्क एंड पेंटलैंड. ठीक है, इसकी जो बेसिक काम था वो आपके पास यहाँ पे सिरोविच एंड किर्बी ने किया था, जो उन्होंने इनिशियली पीसीए का कंसेप्ट दिया था और उस पीसीए की टेक्निक को पीसीए को इम्प्लीमेंट किया था बेसिकली ह्यूमन फेसेस के ऊपर टर्क एंड पेंटलैंड. ठीक है, चलिए जी let's get to our main topic, so to our algorithm. So face recognition using PCA eigenfaces. Now PCA hai kya? Dekhiye is webinar ke andar the idea is to introduce this topic to you. Theek hai, it may not be possible ki after at the end of this webinar you are an expert in this area. Theek hai, you need to spend some more time on it. ठीक है, अब पीसीए के ऊपर मजीद डिटेल आप देख सकते हैं. मैं आज हमने उसकी इम्प्लीमेंटेशन फेस पे कैसे की थी उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे. बेसिकली इट इज अ टेक्निक यूज्ड फॉर डायमेंशनलिटी रिडक्शन. जैसे पीछे आपने बात की थी तो दो फीचर्स थे आपके पास. ठीक है, सो आपके पास लेंथ थी और विड्थ, सॉरी लेंथ और लाइटनेस. सॉरी मैं पीछे भी एक दो बार विड्थ कह चुका हूँ, दैट एक्चुअली रेफर्स टू लेंथ एंड लाइटनेस. और चाहें तो आप विड्थ की भी बात कर सकते हैं, डिपेंड्स कि आपने कौन से यूज किए. लेकिन एट टाइम्स आपके पास फीचर्स इतने ज्यादा हो सकते हैं या आपके पास डेटा जो है वो बहुत डेटा सेट बहुत बड़ा हो सकता है एंड इट मे बी वेरी डिफिकल्ट टू इंटरप्रेट द डेटा. सो वहां पे आपको डायमेंशनलिटी रिडक्शन की टेक्निक्स यूज करनी पड़ती हैं और डायमेंशनलिटी रिडक्शन आपको इस तरीके से करनी होती है कि इंटरप्रिटेशन भी आसान हो सके लेकिन साथ साथ डेटा का लॉस बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए. और यहाँ पे जो बेसिक टेक्निक है प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस की वो बेसिकली यही काम करती है कि इट प्रोवाइड्स यू अ लोअर डायमेंशनलिटी सॉल्यूशन टू हाउ टू रिड्यूस डायमेंशनलिटी एंड द सेम टाइम मिनिमाइजिंग द इंफॉर्मेशन लॉस. आइडिया बहुत सिंपल है, आपने करना ये कि जो वेरिएबिलिटी है उसको प्रिजर्व करना है. ठीक है, स्टैटिस्टिकल वेरियंस का कंसेप्ट है. ठीक है, तो आपको मेक श्योर करना है कि आपके पास कुछ ऐसे प्रिंसिपल कंपोनेंट्स हो कि जो मैक्सिमाइज करें आपके वेरियंस को. इसको मैं सिंपल अल्फाज में भी समझाने की कोशिश करता हूँ आफ्टर दिस स्लाइड. ठीक है, सो हमें करना क्या होता है कि ये जो प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस का जो प्रॉब्लम है दिस जस्ट सिंप्लीफाइज दिस रिड्यूसेस टू आइगन वैल्यू आइगन वेक्टर डिकम्पोजिशन प्रॉब्लम. ठीक है, सो आपको आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स निकालने होते हैं आपके कोवेरियंस मैट्रिक्स के. किस कोवेरियंस मैट्रिक्स की जो आपका डेटा है उसका आपको कोवेरियंस मैट्रिक्स के आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स निकालने हैं. वंस यू हैव द आइगन वैल्यूज एंड द आइगन वेक्टर्स यू कैन गेट यूर प्रिंसिपल कंपोनेंट्स. ठीक है, सो अगर हम बात करें कि हमारे पास फॉर इंस्टेंस डिफरेंट कंपोनेंट्स, लेट्स से वी हैव 100 कंपोनेंट्स. ठीक है, और उन 100 कंपोनेंट्स में इफ वी आर एबल टू फाइंड आउट द टॉप और द मेजर कंपोनेंट्स, लेट दीज बी 5 फॉर इंस्टेंस और 10, लेट इट बी 10. तो उन सिर्फ उन 10 प्रिंसिपल कंपोनेंट की मदद से मैं ओवरऑल किसी भी डेटा सेट के अंदर किसी भी एक पॉइंट को रिप्रेजेंट कर सकूं. ठीक है, इन 100 में से किसी भी एक इमेज को. सो बेसिकली मैं अपनी डायमेंशनलिटी को रिड्यूस कर रहा हूँ. इंस्टेड ऑफ यूजिंग the 100 components, I'm only using the principal components. So principal, as the name suggests, principal components, जो पहला principal component होगा उसकी सबसे ज्यादा आपके पास variance को maximize करेगा. ठीक, उसके बाद दूसरा, तीसरा और चौथा, या आप यूं कह लीजिए सबसे जो पहला maximum होगी, second के बाद फिर उससे कम होगी and so on. अब ये how you define कि कौन सा principal component maximum है और कौन सा minimum है. Unlike some other techniques where you need geometric features like the distance or the distance from the perpendicular distance from nose to eye, for instance, so once you have the data,
the data will be actually converted into an information theory problem और उसके ऊपर हम covariance apply करेंगे, ठीक है? We need to find out the covariance matrix of the data and once we have the covariance matrix, we are able to find out the major components of that data, ठीक है? So let's see how we proceed with that. मैं basically principal component analysis is not limited to face recognition problem. It can be applied anywhere where you need to actually analyze the data or you need to have reduced models, ठीक है? Model reduction की technique है. चलिए जी, अब इसको यहाँ पे फेस के साथ बाय द मैं कुछ रेफरेंसेस आपको प्रोवाइड जो करूँ उसके अंदर आपको मजीद डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जिसमें आप पीसीए को देख सकते हैं, ठीक है? कुछ डिटेल्ड रिसर्च जर्नल्स के आर्टिकल्स हैं उनको आप दोज आर वर्थ एक्सप्लोरिंग. सो हमारे पास रिमेंबर वी आर टॉकिंग अबाउट फेस रिकॉग्निशन, ठीक है? सो फेस इस प्रॉब्लम के अंदर इनिशियली फेस डिटेक्शन इज नॉट बींग डिस्कस. सो नाउ वी हैव फेस इमेज, ठीक है? एंड वी नीड टू एक्सट्रैक्ट फीचर्स आउट ऑफ दैट फेस, ठीक है जी? अब यहाँ पे फीचर्स कौन से होने वाले हैं? जैसे हमने कहा था दो काम है पैटर्न रिकॉग्निशन में. वंस द फर्स्ट इज एक्सट्रैक्टिंग द फीचर्स व्हाइल द अदर इज क्लासिफाइंग. क्लासिफाइंग मींस कि आपके पास ये फेस किन का है, ठीक है? दैट विल बी द डिसीजन. तो फीचर एक्सट्रैक्शन के लिए बेसिकली हम यहाँ पे जो टेक्निक यूज कर रहे हैं दैट इज पीसीए, प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस. और जैसे वहां पे आपके पास लेंथ, विड्थ, लाइटनेस एटसेट्रा फीचर्स थे, यहाँ पे फीचर्स क्या होंगे हमारे पास? दीज फीचर्स विल बी आइगन फेसेस. What are eigen faces? वैसे बड़ा जाना पहचाना नाम आपको लग रहा होगा क्योंकि इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स एंड कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट्स आर एक्सपोज टू दे नो अबाउट eigen वैल्यूज, eigen वैक्टर्स. तो eigen faces आर नथिंग बट द eigen वैक्टर्स ऑफ योर covariance matrix. सो आपको अपना जो डेटा है उसको सिंप्लीफाई करने के बाद, उसके ऊपर कुछ डिसीजन लेने के बाद, यू नीड टू फाइंड आउट द covariance matrix और उसमें से आपने वो components निकालने हैं जो मैक्सिमम वेरियंस दें, ठीक है? जो मैक्सिमाइज करें आपकी वेरियंस को. ओके, सो अब ये कैसे निकलेंगे? उसके ऊपर हम जो टेक्निक यूज करते हैं दैट इज प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस, ठीक है? प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस के जरिए से हमें जो प्रिंसिपल कंपोनेंट्स मिलते हैं दोज आर योर आइगन फेसेस और सिंपली द आइगन वैक्टर्स. दीज आर ऑल्सो कॉल्ड द घोस्ट इमेजेस. यू विल सी कि आपको ऐसे लाइक घोस्ट कुछ इमेजेस होते हैं और ये आइगन फेसेस, लेट से आपने let's say you have 100 images here, ठीक है? So face images for instance are 100. So अब आपने क्या करने है? आपने eigen faces select करने के कितने eigen faces, ये कितने principal component analysis मेरे पास होने जा रहे हैं और let these be 5. तो अब इन 5 eigen faces के जरिए मैं अपने data set किसी इमेज को represent करूँ by using these principal components or eigen faces. ठीक है, कैसे डिटरमाइन करते हैं? डिटेल मैथमेटिक्स आज हम यहाँ दे रहे हैं और इंशाल्लाह एग्जांपल्स भी करेंगे. एंड देन यू हैव टू टेक द डिसीजन क्लासिफायर. सोचूं कि ये इस स्ट्रीम के अंदर हमारा पहला टॉपिक है तो हम बिल्कुल सिंपल क्लासिफायर की बात करते हैं. यहाँ पे बहुत एडवांस क्लासिफायर्स हो सकते हैं, ठीक है? यहाँ पे जो हमने बात की है दैट इज नियरेस्ट नेबरहुड बेस्ड या यूक्लिडियन डिस्टेंस बेस्ड क्लासिफायर है. सो होगा क्या आपके पास कि आपके पास हाँ जो है actually into the span of eigen faces, ठीक है? आपके पास multiple vectors हैं, ठीक है? आपने 2D में देखा है, अगर 3D में जाएं, आप अगर dimensionality को बढ़ाते जाएं, तो आपके पास क्या होगा कि हर image को आप वहाँ पे project करेंगे, ठीक है? And that will be represented by some vector combination. और फिर आपने करना ये कि जो आपका test image है, you have to identify कि वो किस data set, यानी किस point के, किस data set, किस data point के करीब तरीन है, ठीक है? यूक्लिडियन डिस्टेंस आप यूज करते हैं, ठीक है? अगर 2D के अंदर है आपके पास फॉर इंस्टेंस सिर्फ x1 x2 है, ठीक है? यूक्लिडियन डिस्टेंस आपने पढ़ा हुआ है सब, नॉर्म 2 भी जिसको हम कहते हैं, ठीक है? या फिर अगर आपके पास मल्टीपल है तो x1 - x - x1 होल स्क्वायर प्लस x2 - x2 एटसेट्रा, ठीक है? और उसके बाद आप स्क्वायर रूट लेते हैं. तो बेसिकली यूक्लिडियन डिस्टेंस बेस्ड क्लासीफायर हमने यहाँ पे यूज किया. चलिए जी, अब पीसी के ऊपर हम आने की कोशिश करते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे मेरा मकसद सिर्फ थ्योरेटिकल इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड नहीं करने बल्कि उसकी मैथमेटिक्स और फिर हमने कैसे उसे इंप्लीमेंट किया वो भी आपको दिखाने. सो हम करते क्या है कि हमारे पास जो डेटा होता है, फॉर इंस्टेंस मैं आपको यहाँ से दिखाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है? लेट्स हैव अ लुक हियर. तो पहले दिस इज फीचर एक्सट्रैक्शन वर्कफ्लो जो हम पीसीए के अंदर देख रहे होते हैं. सो आपके पास बेसिकली फेस इमेजेस होते हैं, ठीक है? सो लाइक यहाँ पे आपको रिप्रेजेंट करेंगे I1, I2, IM क्या है कि आपके पास जितने भी इमेजेस हैं आपके डेटा सेट के अंदर आपने हर इमेज को पहले वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है?
सो फॉर इंस्टेंस आपने कोई भी एक आपकी जो पिक्चर है उसके पिक्सल है फॉर इंस्टेंस 92 by 112, क्योंकि जो हमने यूज किया दैट हैज अ दीज आर द डायमेंशंस 92 by 112. सो आपने क्या करना है उसे वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करना है इनटू अ कॉलम वेक्टर और इन अ रो वेक्टर. जनरली वी कन्वर्ट दीज इनटू अ कॉलम वेक्टर. सो आई वन रिप्रेजेंट्स द वेक्टर रिप्रेजेंटेशन ऑफ इमेज वन, आई टू रिप्रेजेंट्स द वेक्टर रिप्रेजेंटेशन ऑफ इमेज टू, एंड आई एम रिप्रेजेंट्स द वेक्टर रिप्रेजेंटेशन ऑफ इमेज एम. ये आपके पास ट्रेनिंग का डाटा है, ठीक है, आप ट्रेन करा रहे हैं, और हर इनमें से जो आपके पास इमेज है दैट इज ऑफ एन बाय एन डायमेंशन. तो जब आप इसे वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो व्हाट हैपेंस कि आप इसे एन बाय एन का जो डायमेंशन है उसको आप सिंगुलर, आप जो है सिंगल कॉलम में कन्वर्ट करते हैं, दैट बिकम्स एन एन स्क्वायर बाय वन ईच इमेज. नाउ सिंस वी हैव एम इमेजेस तो ओवरऑल जो आपके पास डेटा बन जाता है दैट बिकम्स एन स्क्वायर बाय एम. रिमेंबर एन क्या है हमारे पास, एन हमारे पास जो पिक्सल्स हैं, ठीक है, 92 by 112 फॉर इंस्टेंस, या 50 by 50, सो या 50 by 100 में आपके पास वन इज, बट डिपेंड करता है कि आपके पास यहाँ पे, चूंकि मैंने एन बाय एन यूज किया तो 50 by 50, 100 by 100, बट इट्स नॉट नेसेसरी कि फिक्स हो, ठीक है, वो कोई भी साइज हो सकता है. ओके जी, सो फर्स्ट यू हैव टू कन्वर्ट द डेटा इनटू वेक्टर फॉर्म. ओके जी, उसके बाद आपने करना क्या है कि आपने कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करने, ठीक है, इस डेटा सेट के ऊपर. यू हैव टू फाइंड आउट द कोवेरियंस मैट्रिक्स ऑफ दिस डेटा सेट, ठीक है, एंड वंस यू हैव द कोवेरियंस मैट्रिक्स तो आपके पास कोवेरियंस मैट्रिक्स है, यू शैल बी एबल टू फाइंड आउट द प्रिंसिपल कंपोनेंट्स ऑफ योर डेटा. डेटा में क्या है आपके पास, जो भी आपके पास ट्रेनिंग में जितनी भी डेटा सेट है, जितनी भी इमेजेस है, अगर वो 400 है, अगर वो 4000 है, वो 8000 है, ठीक है. सो प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस हम अप्लाई करके हाई डायमेंशनल स्पेस से लो डायमेंशनल स्पेस में आएंगे, ठीक है. रिमेंबर हमारे पास अगर ये डेटा है फॉर इंस्टेंस एन स्क्वायर बाय एम का, तो अगर हमारे पास m इमेजेस हैं, लेट्स सपोज 200 इमेजेस हैं, तो जब आप आइगन वेक्टर्स निकालेंगे इसके तो देयर विल बी 200 आइगन वेक्टर्स. 200 इमेजेस हैं तो 200 आइगन वेक्टर्स होंगे, लेकिन हमने सेलेक्ट क्या करने हैं, उन 200 में से हमने वो आइगन वेक्टर्स सेलेक्ट करने हैं जिनकी वर्थ सबसे ज्यादा है, जो वेरियंस को मैक्सिमाइज करेंगे सबसे ज्यादा, ठीक है. सो वी नीड टू हैव अ सेट ऑफ k आइगन फेसेस आउट ऑफ m. सो दिस इज इंपॉर्टेंट कि आपके पास m इज ग्रेटर देन k. तो मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूं. Just a moment. Okay, now let this be 200. Let m be 200. ठीक है जी. And let this k be for instance 12, जो कि हम example के use करके दिखाएंगे. So instead of using the 200 eigen vectors, we shall only be using the 12 eigen vectors or the eigen faces. ठीक है. अब eigen vectors कैसे निकालने हैं उसको देखते हैं. ठीक है. चलिए यहाँ पे आ जाएं. तो बेसिकली ये चीजें जो आपने इंप्लीमेंट करनी है, आप पाइथन पे कर सकते हैं, आप मैटलैब पे कर सकते हैं. हमने मैटलैब पे भी किया, हमने पाइथन के ऊपर भी किया, एंड वी गेट सम वेरी गुड रिजल्ट्स. सो अब होता क्या है कि आपके पास ये जो वेक्टर फॉर्म आती है आपके पास, अगेन फॉर वेरी डिटेल्ड डिस्कशन, इफ समबडी वांट्स टू हैव डिटेल्ड डिस्कशन, माय इंफॉर्मेशन कैन बी फाउंड आउट फ्रॉम द ब्रांचेस. दोनों ब्रांच के पास डाटा होगा, यू कैन ईमेल मी एज वेल. ठीक है, मे बी आज हम बहुत ज्यादा क्वेश्चंस ना ले पाए, देर विल बी क्वेश्चन आंसर सेशन एट द एंड, बट अगर डिटेल डिस्कशन है तो हम वहाँ पे कर सकते हैं. मेरा आइडिया यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने कि किस तरीके से अपने मैथ्स अप्लाई करनी है. ठीक है, उस मैथ्स को भी मैं पूरा आपके साथ अभी डिस्कस करने जा रहा हूँ. ठीक है, सो नाउ आपके पास आपने तमाम इमेजेस को वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया. अब ये जो आपके पास वेक्टर फॉर्म आए, ठीक है, सो आपके पास क्या है, दिस इज एन स्क्वायर बाय एम. सो अगर आप एन स्क्वायर की बात करते हैं, चूंकि हम हमारा अगला जो सेक्शन है उसके अंदर हम डेटा सेट की बात करेंगे कि हमारे पास डेटा सेट कौन सा है. ठीक है, यहाँ पे आपके पास जो n है, एक्चुअली जब आप करेंगे, सो वी हैव 92, दिस इज 92 by 112, AT&T का हमने डेटा यूज किया, 92 by 112. जब आप इसे n स्क्वायर करेंगे, जब मल्टीप्लाई करेंगे, तो व्हाट इज गोना हैपन दैट दिस विल बी लाइक 10,304. ठीक है, आप देख सकते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता आप जो डायमेंशनलिटी है वो बढ़ती जा रही है. तो ये जो आपके पास यहाँ पे एक वेक्टर आएगा, दिस विल बी 10,304 इंटू एम, वेयर एम इज द नंबर ऑफ इमेजेस. ठीक है, हमारे पास एम क्या है, दिस एम इज एक्चुअली इक्वल टू 200. सो 10,304 by 200, जब इसकी आप कोवेरियंस निकालने की कोशिश करेंगे तो आपके पास जो कंप्यूटेशनल है वो कंप्यूटेशन रिक्वायरमेंट ज्यादा होगी, इट विल टेक मोर टाइम. ठीक है, हम इसको यूज करके भी आइगन फेसेस निकाल सकते हैं. सो दिस इज वन अप्रोच, अप्रोच वन, कि हम इसके जरिए से इस
हाई डायमेंशनलिटी के डेटा के जरिए से हम आइगन वेक्टर्स निकालें और उसके ऊपर वहां से हम हाई डायमेंशनल के आइगन फेसेस निकालें. दिस इज वन प्रोसीजर. बट द इशू हियर इज दैट अ लार्ज नंबर ऑफ कंप्यूटेशंस विल बी रिक्वायर्ड. ठीक है, अगर डेटा सेट अभी तो यहाँ पे आपके पास कम है, लेकिन अगर यहाँ पे पिक्सल आपके पास जो क्वालिटी है वो बढ़ती जाएगी इमेज की, तो यहाँ पे जो कंप्यूटेशन की जो रिक्वायरमेंट है वो बहुत ज्यादा हो जाएगी. ठीक है, नीचे हम आते हैं दूसरी अप्रोच पे कि इफ वी कैन समहाउ मूव फ्रॉम दिस हाई डायमेंशनल सबस्पेस टू लो डायमेंशनल सबस्पेस, और लो डायमेंशनल सबस्पेस में हम काम करें. ठीक है, तो किस तरीके से हम देखेंगे, तो आपने इसको रिप्रेजेंट कर दिया बाय लो डायमेंशनल वेक्टर. ठीक है, वेक्टर्स, और उनसे आपने लो डायमेंशनल के आइगन फेसेस निकालें. प्लीज डोंट गेट कंफ्यूज, दिस के फेसेस रिप्रेजेंट्स द नंबर ऑफ प्रिंसिपल कंपोनेंट. जैसे मैंने आपको बताया लेट दिस बी 12. ठीक है, सो वी नीड टू फाइंड आउट 12 आइगन फेसेस, 12 प्रिंसिपल कंपोनेंट्स. ठीक है जी, लेकिन चूंकि हमारा एक्चुअल डेटा तो हाई डायमेंशन के अंदर है, बाय यूजिंग मैपिंग, लीनियर अलजेब्रा मैपिंग, वी कैन एक्चुअली मूव फ्रॉम दिस लो डायमेंशनल टू अगेन बैक टू हाई डायमेंशनल आइगन फेसेस. ठीक है, क्योंकि एक्चुअल जो फेस है हमें उसी की डायमेंशनलिटी पे आके अपने इमेज को रिप्रोड्यूस करना होगा. सो दिस वॉज अबाउट द वर्क फ्लो, और यहाँ पे मैं आपको थोड़ी सी इसकी मैथ्स बता देता हूँ, जो स्टेप्स जो आपने अप्लाई कर रहे हैं. ठीक है, सो व्हाट यू नीड टू डू, यू नीड टू कंकेटिनेट ऑल योर वेक्टर्स. बाय वेक्टर आई मीन द इमेज, एवरी इमेज इज ट्रांसलेटेड इनटू वेक्टर फॉर्म, यानी I1 इज वेक्टर फॉर्म ऑफ इमेज 1. ठीक है, I2 एंड IM, सो 200 इमेजेस हैव बीन कंकेटिनेटेड इन वेक्टर फॉर्म. ओके, सो देन द नेक्स्ट स्टेप, द वेरी फर्स्ट स्टेप इज एक्चुअली टेकिंग आउट द इंफॉर्मेशन व्हिच इज कॉमन इन ऑल द इमेज, ऑल द डेटा. ठीक है, सो मीन रिप्रेजेंट्स दैट डेटा. तो आप करते हैं क्या, नॉर्मलाइजेशन करते हैं अपने डेटा का. नॉर्मलाइजेशन का मतलब ये कि जो कॉमन चीजें हैं उनको, कॉमन इन्फॉर्मेशन को आप रिमूव करते हैं डेटा में से, दैट नीड्स टू बी रिमूव्ड. ठीक है जी, सो दैट इज रिमूव्ड बाय सिंपली यूजिंग दिस ऑपरेशन. सो हर वेक्टर से आप मीन को माइनस कर देते हैं. सो दिस इज द नॉर्मलाइज्ड डेटा और द नॉर्मलाइज्ड फेस वेक्टर्स. ठीक है, एंड दे आर कैरिंग यूनिक फीचर्स. नाउ द नेक्स्ट पार्ट इज इंपॉर्टेंट. जैसे मैंने आपसे कहा था कि प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस के अंदर बेसिकली नीड टू फाइंड आउट द कोवेरियंस मैट्रिक्स यूजिंग इंफॉर्मेशन थ्योरी. सो दिस इज द रिलेशनशिप दैट इज बीइंग यूज्ड. जितने ये आइगन वेक्टर्स जो होते हैं दे आर ऑर्थोगोनल टू ईच अदर. ठीक है, दे आर परपेंडिकुलर, ऑर्थोगोनल टू ईच अदर. हर आइगन फेस जो है, हर आइगन वेक्टर जो है, इट इज ऑर्थोगोनल टू द अदर आइगन वेक्टर और द आइगन फेस. तो आपको कोवेरियंस निकालनी है, और कोवेरियंस का जो फॉर्मूला है इट इज दिस फॉर्मूला. ठीक है, जो मेन हमारे पेपर है दिस इज बाय टर्क एंड पेंटलेट, जिसको हमने रेफर किया है. ठीक है, सो दिस इज थ्रू विच यू कैन फाइंड आउट द कोवेरियंस. अच्छा जी, नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, हैव अ लुक. सो फॉर इंस्टेंस अगर हम कहते हैं कि हमारे पास जो कोई भी एक फेस है वो n बाय n डायमेंशनलिटी है. ठीक है जी, सो वहां पे आपके पास क्या होगा, दिस विल बी देन, अगर आप n बाय n है इनिशियली, तो यू हैव टू कन्वर्ट इट, ठीक है, इनटू वेक्टर फॉर्म यूजिंग अ सिंगल कॉलम वेक्टर. सो दिस विल बी n स्क्वायर. ठीक है जी, सो माय a विल बी n स्क्वायर इनटू m, वेयर m रिप्रेजेंट्स the number of images that we have in our data set. And if you talk about A transpose, what is going to happen? This will be M into N square. So, jo aapke paas jo matrix niklega, this will be actually N square by N square. So if you have a look, if N is equal to 500, for instance, if N is equal to 500, so this means 250,000, theek hai, 250,000 by 250,000 matrix. And if you are interested, if you want to find out the eigenvector of this high dimensionality data, it's going to take a lot of computational requirement. Theek hai? But covariance ki properties are not affected if you simply take the transpose, if you use this relationship, it's the equivalent relationship. Theek hai? So hum kya karte hai? We use this relationship. Isse fayda kya hota hai ki humare paas dimensionality reduce ho jati hai yahan pe comparatively. Theek hai? So if you have a look, now this problem ko dekhen, this is very important. Now we are using A transpose into A, where A is M into N square. ठीक है जी, higher subspace से हम lower subspace की तरफ जा रहे हैं. अब now the transpose is M into N square and A is N square into M. So the resultant vector, see the covariance matrix will be in low dimension. So M by M. So now instead of 250,000 by 250,000 matrix, you just have a 20 by 20 matrix.
ठीक है, तो ये वो पॉइंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 20x20 मैट्रिक्स को जब आइगन वेक्टर्स निकालेंगे या आइगन वैल्यूज निकालेंगे, इसको आप चाहे पाइथन से करें चाहे आप मैटलैब पे करें, तो आपके पास कंप्यूटेशनल रिक्वायरमेंट की ऐसे बहुत ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी। सो दिस वी आर एक्चुअली वर्किंग इन लो डायमेंशन, बट रिमेंबर वी नीड टू गेट बैक टू हायर डायमेंशन अगेन बाई यूजिंग लीनियर अलजेब्रा मैपिंग। सो आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आया होगा। ओके, नाउ व्हाट हैपेंस कि अब आपके पास m बाय m, ठीक है, जो हमने पीछे था, हमारे पास m बाय m का एक कोवेलेंस मैट्रिक्स आ गया। नाउ वी नीड टू फाइंड आउट द आइगन वेक्टर्स एंड दिस m, देयर विल बी m आइगन वेक्टर्स, ठीक है जी, वी शैल हैव m आइगन वेक्टर्स। ये हमारे पास m इज द ऑर्डर, हमने क्या करना है, टोटल हमारे पास m आएंगे और उसके बाद हमने क्या करना है, वी हैव टू सेलेक्ट k eigen vectors out of it. M is a dimensionality, sorry. Okay, this is not representing the eigen vector. K is representing the eigen vectors. So we have to find out कि हमें कितने eigen, कितने principal components use करने। In PCA, this is done heuristically. Heuristically means कि based on the data that you have to decide a number. So ठीक है, for a given data set, maybe 5 components are enough, or maybe 20 components are enough. ठीक है, we shall talk about this k. So once you have found the number of eigen faces, remember यहाँ पे जो आपने eigen faces use किए हैं वो low dimensional में किए हैं, you need to translate it back into higher dimension. And by using this relationship, this is linear algebra mapping through which you actually translate your eigen vectors, selected eigen vectors. ठीक है, selected eigen vectors are again mapped back into high dimensional subspace. So this is n square by k again. Remember हमारे पास जो initial image था वो क्या था? Initially data हमारे पास क्या था? If you remember, so it was n square by m, ठीक है, इनिशियली अब हम a मैट्रिक्स की बात करते हैं, दिस वाज n स्क्वायर बाय m, नाउ वी आर अगेन इनटू द सेम डाइमेंशनलिटी, सो इट्स n स्क्वायर बाय k, सो इट मींस वी शैल हैव अ वेक्टर, ठीक है, जिसमें आपके पास क्या होने जा रहे हैं, दिस विल बी द ऑर्डर ऑफ दैट मैट्रिक्स, सो दिस u1 u2 uk, दिस रिप्रेजेंट्स योर principal components and these are your features. In this technique of principal component analysis, it's not about the distance between the eyes or the features of your face directly. It takes this information from the data. The good point or the point is here is that ye zaruri nahi ki aapne sirf face hi upar lagane. I have applied this to another data set which is not a face data set, you still get some very good results from there. Theek hai, but finding out this k is important. ठीक है, जनरली ह्यूरिस्टिकली किया जाता है बेस्ड ऑन सम एक्सपीरियंस, आप अपने डेटा सेट को डिफरेंट के ऊपर चेक करते हैं इफ इट इज एबल टू रिप्रेजेंट डेटा प्रॉपरली। ठीक है, इसके कुछ अगर आप एडवांस रिसर्च में जाते हैं, एन एरिया कैन बी टू फाइंडिंग आउट द एग्जैक्ट और द ऑप्टिमल वैल्यू ऑफ के, ठीक है, उसके ऊपर हम किसी और वक्त बात करेंगे। सो ओके, दैट्स इट अबाउट द फाइंडिंग आउट द फीचर्स, द नेक्स्ट पार्ट इज क्लासिफायर। रिमेंबर अब हमने किया क्या है कि हमने प्रिंसिपल कंपोनेंट्स बना लिए। अब प्रिंसिपल कंपोनेंट्स बनने के बाद व्हाट वी नीड टू डू इज वी नीड टू रिकंस्ट्रक्ट द इमेज। फॉर इंस्टेंस आई इज द इमेज ऑफ अ पर्सन, हमें करना क्या होगा, वी हैव के आइगन फेसेस और द के प्रिंसिपल कंपोनेंट्स, वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज माई कंपोनेंट 1, दिस इज कंपोनेंट 2 एंड लेट दिस बी कंपोनेंट 12। सो मुझे क्या करना है, जो मेरे पास जो इमेज जिसको मैं रिकंस्ट्रक्ट करना चाह रहा हूँ, दैट इज एक्चुअली अगर आप सिर्फ यहाँ पे देखें, so if you have a look from this, just have a look, so this is just a weighted sum of eigen faces, so har ek certain face ke liye this will be a weighted sum of and a linear combination, actually weighted sum of k eigen faces. So eigen face 1 ke sath ek w1 ki value nikalni hai, w and similarly, now this is not w, theek hai, this is, please make correction, this is w2 into u2, so this was just a mistake. So, आपको इस तरीके से आप फिर रिकंस्ट्रक्ट कर सकते हैं और इमेज को, ठीक है, बट रिमेंबर हमने शुरू में मीन वैल्यू को हमने सब्ट्रैक्ट किया था, सो मीन हैज टू बी एडिड बैक अगेन। सो फीचर्स सेट की जब हम बात करते हैं, हमें आइगन फेसेस निकालने, लेकिन एक्चुअली आइगन फेसेस निकालने के बाद वी नीड द इन्फॉर्मेशन अबाउट द आइगन फेसेस एंड वी ऑल्सो नीड टू हैव द इन्फॉर्मेशन अबाउट द वेट वैक्टर्स, ठीक है, दिस वेट वैक्टर इज कैलकुलेटेड यूजिंग दिस रिलेशनशिप। So you need to find out के हर आइगन फेस के क्या वेट आने जा रहे हैं फॉर ईच इमेज, ठीक है, इन यूजिंग दिस मैथमेटिकल रिलेशन यू कैन फाइंड आउट द वेट ऑफ ईच इमेज। ओके, सो दिस इज शोन हियर इन पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन, पीछे आपने मैथमेटिकली देखा था, सो आइगन वैल्यू आइगन फेस 1, आइगन फेस 2, आइगन फेस 3 टिल आइगन फेस के,
और हर एक की एक सर्टेन मल्टीप्लायर होगा जिसको आप उसका वेटेज भी कह सकते हैं. सो W1, W2, W3 एंड WK बेसिकली उसके बाद मीन फेस ऐड करने के बाद यू शैल हैव. एंड इन तमाम वेट्स को हम एक जगह पे कंकेटिनेट करके रख लेते हैं, दैट इज कॉल्ड माय वेट वेक्टर. ठीक है, दिस इज माय वेट वेक्टर जिसके जरिए से मैं एक्चुअली एक इमेज को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ. सो हर इमेज के एक सर्टेन वेट वेक्टर होगा. सो अगर मेरे पास 200 इमेजेस हैं तो आई शैल हैव 200 वेट वेक्टर्स. अच्छा जी, द नेक्स्ट इज once the mathematics is done you shall have the results, you shall see the results ki kis tarike se humne kiya. theek hai, so aapne har image aapke data set mein har jo bhi image hai usko aapne define kar diya in using this weight vector. so lambda 1 lambda 2 lambda 3 theek hai, is tarike se aapne represent kar diya. ab aapne karna kya hai ki aapne classify karna hai, there will be a test and that test image will be projected. और आपने करना क्या है कि उस इमेज को कंपेयर करना है बाकी तमाम इमेज के साथ. कैसे करने जा रहे हैं? बाय कंपेयरिंग दिस वेट वेक्टर. ठीक है, सो आपने वेट वेक्टर के जरिए से इनको कंपेयर करना है कि किसका वेट वेक्टर का यूक्लिडियन डिस्टेंस डेटा सेट में जितने भी इमेजेस हैं उन सबके वेट वेक्टर्स के साथ आपने उनको कंपेयर करना है. ठीक है, जिसका मिनिमम डिस्टेंस आएगा, मिनिमम यूक्लिडियन डिस्टेंस, दैट विल बी सेलेक्टेड एज द एज आवर रिजल्ट. सो दिस इज एक्चुअली जो काम आपने यहाँ पे शुरू में किया होगा ट्रेनिंग में, वो आप टेस्ट में भी करेंगे. लेकिन टेस्ट में आने के बाद आपके पास अगला काम क्या होगा? क्लासिफाई करने का. और क्लासिफाई आप कैसे करेंगे? बाय कंसीडरिंग द यूक्लिडियन डिस्टेंस. दिस इज द रिलेशनशिप. सो दिस इज द टेस्ट इमेज एंड दिस इज यू आर गोइंग टू चेक इट फॉर ईच एंड एवरी इमेज इन द डेटा सेट. ठीक है, एंड यू शैल हैव द इंफॉर्मेशन अबाउट द यूक्लिडियन डिस्टेंस बिटवीन द टेस्ट इमेज एंड द ट्रेनिंग इमेज, ईच ऑफ द ट्रेनिंग इमेज इन योर डेटा सेट. ठीक है, और उसमें से जो भी मिनिमम होगा, द मिनिमम शैल बी पिक्ड एज द रिकॉग्नाइज्ड इमेज फ्रॉम द ट्रेनिंग डेटा सेट. सो दिस इज बेसिकली व्हाट वी डू. नाउ वी आर डन विद द मैथमेटिक्स. बाय द वे सॉरी अगर मैंने आपको थोड़ा बहुत बोर कर दिया, बट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज नॉट कि आपने कैसे मैटलैब पे कोड लगा के रन कर देना है. इंपॉर्टेंट पॉइंट इज कि हाउ मैथमेटिकली आप उसे रिलेट कर सकते हैं. सो इंजीनियरिंग अप्रोच के अंदर जब हम बात करते हैं, विदाउट मैथमेटिक्स इट्स इनकम्प्लीट. ठीक है, वी नीड टू मेक श्योर कि मैथमेटिकल अंडरस्टैंडिंग हमारे पास हो. We use different data set. If you want to work on facial recognition problem, the very starting point will be to use this OR. ठीक है, AT&T का data set है जो आपको online मिल जाएगा उनकी website से. मैंने references में भी provide किए हैं. So there are 400 images of 40% और हर person की 10-10 images हैं. ठीक है, so आपके पास 40% है, 14 × 10 is equal to 400. लेकिन हमने 400 पे भी किए, लेकिन यहाँ पे जो मैं आपको presentation में दिखा रहा हूँ, this is applied on 20% जिनकी information यहाँ पे. सो इट जस्ट रैंडम, वी यूज 20%. आप चाहें तो 40 का भी कर सकते हैं. हमने 40 के ऊपर भी अपने रिजल्ट्स निकाले हैं एंड वी वर क्वाइट कंफर्टेबल विद द रिजल्ट्स. सो आपको इनमें से कुछ इमेजेस को आपको ट्रेनिंग के लिए रखने पड़ते हैं और कुछ को आपको टेस्ट के लिए यूज करने पड़ते हैं. सो दिस इज द रेशियो विच वी हैव डिसाइडेड कि 70% ऑफ द इमेजेस हैव बीन यूज फॉर ट्रेनिंग वाइल द रिमेनिंग इमेजेस विच हैव नॉट बीन सब्जेक्टेड टू ट्रेनिंग शैल बी यूज फॉर टेस्टिंग. ठीक है जी, ओके. सो दिस इज दिस का आप देख सकते हैं आपके पास वेरिएशंस हैं. ठीक है, पोस्टर की आपके पास डिफरेंट एंगल्स के ऊपर तस्वीरें और कुछ में आपके पास ग्लासेस भी हैं जो हम दूसरे डेटा सेट में दिखाएंगे. सो जो दूसरा डेटा सेट है जो हमने लोकली जनरेट किया, दैट इज द DSU डेटा सेट. ठीक है, द अदर इज द सो वी हैव सॉरी होस्ट, यू शुड हैव इंटरप्टेड मी. आई जस्ट रेड योर मैसेज दैट देयर आर पार्टिसिपेंट्स फ्रॉम मलेशिया हु वांट्स इंग्लिश मीडियम. Host, if you can comment on this. Sir, carry on, sir. Bilingual language, okay, sir. Thank you so much. So I we asked everyone if there is anyone who is not comfortable. Let's continue. So now we have two. This is our data set, the locally generated DSU data set. Again, here we used 10% data for 10% and with the same proportion, like we use 70% for training and the remaining were used for tests. Okay, so 30 images for testing and 70 for training. Okay, now this is, for instance, you see we try to have variation in posture in the angle through which we took some measurements, some pictures. And if you have a look, this is interesting. अगर आप यहाँ देखते हैं ट्रेनिंग डाटा के अंदर, इन ट्रेनिंग डाटा
there is not a single person who is with glasses. So we didn't provide any information about the glasses. These glasses were not used during training, but in our test data, we used at least one image of every person with glasses so that we see how robust our mechanism is. So this has been shown here. If you see, there are students, there are participants, some are participants, some are students, and some are faculty members. I'm extremely thankful to all these volunteers for providing us the data. Okay, Jim. So what we are gonna do? Let's skip with this experimental details. Let's have a look at experimental results. So first we tested with the ORL database. As I said, in ORL dataset, we have used data of 20%. So we had 200 images, 140 for training, and 60 were used for testing. And these are the results from the ORL data. Best. Unfortunately, we do not have enough time to run the MATLAB code and to see you in real time how we are doing it because we are limited on time. Let's have a look at results. So this is the first part. Interesting. This is the mean. So you remember we calculated M. M was calculated as the mean. So this is the mean phase, which is actually taken out from the data initially. So this mean data is not used in order to find out the principal components. Okay. So after subtracting the mean from the data, we then find out the eigenfaces using the covariance matrix as discussed previously. So some of the principal components are shown. Have a look. Now, this is what I was talking about, the ghost faces. They apparently look like ghosts, but believe me, these are not ghosts. So these are actually your eigenfaces. These represents the principal components. This means that through these, now if I say that there are five principal components are enough. It may not be enough, by the way, but if I say that five components are enough, then through these five principal components, I am able to reconstruct any image which is in my data set. Okay, so now these are some results. Have a look. So the test image and the recognized image has been shown. We have used 12 eigenfaces here. So initially we started with five, then we moved on, we jumped to 10, 8, and then 12, and then we kept on increasing the number of eigenfaces. Now this particular result is when we had used 12 principal components. Remember 12 is a serious reduction when you compare it with 200. Instead of using the 200 principal components, we have only used the 12 major components or the principal components or the eigenfaces in this problem. And you see the results are quite accurate. The test image have been successfully recognized. And then in some cases, obviously there will be some results. No classifier is 100% accurate. You need to train that with some more data. Here we saw that there was some incorrect results as well. So overall efficiency of around 90% or 86% could be achieved. We shall discuss that briefly. So overall, the algorithm worked quite good. There were cases in which it did not work exactly. But this slide is very important. This actually tells you the effect of using or increasing the eigenfaces and the crux of PCA and the advantages of PCA. If you see, initially we started with the four eigenfaces, just four principal components, and we achieved efficiency of 83.3. And then we kept on increasing. So with seven eigenfaces, it reached to 93.3 and then to 95% with 12 eigenfaces. But important point is this, as after a certain threshold, if you keep on increasing the eigenfaces, there is no effect on the efficiency of the system because you have already selected the best components, the best principal components, the eigenfaces. Therefore, even if you increase from 12 to 30 to 30 to 60 or to 80, there is going to be no effect. Results shall remain the same, but your computational cost will increase. Your computational requirements are going to increase. That we need to avoid when the data is huge. Here in this example, you could have continued like with 30 or 120 eigenfaces, but in another data set where initial data was too large, this could have been a problem. So these were the results and these have been shown here. So how do we define a success and how do we define the efficiencies based on the results? So we had 60 in the training images, in the test. So 50 out of 10 was success. And then later you saw 57 out of 60 were success. So this is how actually PCA work. At this point, I need a break of maybe 30 seconds. Host, if you can hold on because I need to make sure that my charger, my laptop is being charged. I would request the IEEE Hyde student branch to assist me on this if they can. Please be with me.
Yes, sir. Maybe we need to, thank you. So maybe we need to relocate. Okay. So pardon us for some disturbance. So much. Thank you so much for being with me. Okay. Host, if you can connect the video, if you can please let me. So you can open now your video, sir. It apparently says the host has stopped it. Anyways, okay, sir. I'm trying. Anyways, it's fine if we can continue even without video. Okay, so thank you so much first. Okay, now there is an important point here. Now, because of the working of the classifier, we need to understand whether there will be a match or whether there will always be a match or not. Now, what do I mean by this? Have a look. This is our test image, and this test image is not an image of a face. This is not a test image, a face image, but still it recognizes an image. Are you getting this point? It still finds a match. Apparently, this seems to be very weird, but this is how this classifier works. And then we need to actually overcome this problem. Okay, so we need to make sure that if the image is not facing off an address at the new reject. So no problem with this classifier. The important point is this: it's the working of the classifier. Why? What happens that whatever you feed as the, it gets projected into a space, into a vector space, and then it compares the distance from all the data, all the images in the data set. So finds the minimum distance of this test image. Let this bag be the image. This is going to be a very large value, but still it will find a minimum because this is how the classifier works. Okay, so we need to overcome this problem, and let's see how do we overcome this problem. Apparently this may seem that it doesn't make sense. There is some problem, but as I said it does make some sense because the classifier always finds out the outer minimum. Wo hamesha ek minimum zarur identify karta hai, theek hai, ki sab se kareeb kisse ab wo kareeb jiske ko bhi aur kare wo actually hai bahut dur. अगर कोई आपसे यहाँ कहें कि जो मिनिमम डिस्टेंस है, फॉर इंस्टेंस यहाँ पे अगर आप कराची में बात करते हैं, कराची में जर्मनी से कराची या न्यूयॉर्क टू कराची या आप फ्रॉम रशिया टू कराची, देयर इज गोइंग टू बी अ मिनिमम. ऑल्दो कि इस तमाम डिस्टेंस बहुत ज्यादा है, ठीक है, बट मैथमेटिकली देयर विल बी अ मिनिमम. सो यू नीड टू अप्लाई सम थ्रेशोल्डिंग, ठीक है, जिसको हमने मैच प्रूनिंग एल्गोरिथम कहा है. सो व्हाट वी डू इज वी डिफाइन अ थ्रेशोल्ड. इफ द यूक्लिडियन डिस्टेंस इज ग्रेटर देन दैट थ्रेशोल्ड, देन दैट मींस दैट needs to be rejected. That means that face image is actually does not belong to our data set, does not belong to a face image, or needs to be rejected. Theek hai ji. So as you can see, initially yahan pe aapke paas incorrect matches hai without match pruning algorithm, without thresholding. But once you do that, what happens is that these images are rejected. If you have a look, this test image, although you may be a bit confused that this is a face image, but still it is being rejected. But the point here is this, that this face image of a student does not belong to AT&T data set. Okay, so this belongs to DHS of a student data set. If the person is not in the data set, you have to reject that data face. Okay, for instance, for some supervisory control, if the person does not belong to authorized person, that person should not be allowed. Okay, so therefore this image has also been rejected, as it should have been done. So this is the process of our match pruning algorithm. What we do is we first find, we continue with the same process. Okay, we compute the Euclidean distance between the test image and each of the face image, and if the distance is less than threshold, we accept it. Okay, if the distance is less than threshold, we say yes, then output face is recognized. But if the distance is not less than threshold, it's greater than or equal to threshold, then that output phase is actually being rejected. And then you can see we
After applying this mechanism, there will be some false positives, there will be some false negatives. Okay, that needs to be proper. So this threshold needs to be properly tuned. You need to make sure that the threshold has been tuned properly. If it is not tuned properly, then there are chances that there will be some false positives or there will be some false negatives. So this is overall result which we tested. So the overall data set were used non-face images, mean images which do not belong to a face. We checked with some other face images. We checked with some other overall non-face space images. Overall result was quite good. So somewhere around 90%. So this was actually how we did it. The experimental results you have seen. And exactly, I will be skipping this or I will be just quickly moving along because we are running out of time. Same was done for DHSOFA data set as well. And here you can see similar results were obtained. The important point here is that we have used K is equal to 12. So 12 eigenfaces were being used. And the similar kind of results were obtained here as well. Okay. And before thresholding and before match pruning, these images mean negative, but here you see the images which do not belong to the given data set have been successfully rejected. So the top two are actually do not belong to a face space. Kisi bhi chehra nahi hai kisi ka. This is not a face, have been successfully rejected. Jabki agar aap niche dekhte hain, to these are face images, but they do not belong to the DHSOFA data set. These are from the AT&T data set and therefore needs to be rejected. So this was all about principal component analysis conclusion. यहाँ पे आपको provide कर दिया गया है. The point is you need to find out the principal components. You need to find out the eigenvectors. You need to find out the eigenvectors. And once you have found out the eigenvectors, after that you need to classify your system. ठीक है. So कुछ mathematics है जो मैंने आपको यहाँ समझाने की कोशिश की है. I hope ये आपको बेहतर लगी होगी या कुछ चीजें समझ में आई होगी. PCA का काम हमारे पास यहाँ खत्म हो गया. बेसिक आज का जो हमारे पास टॉपिक था दैट वाज प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस, लेकिन हमने इसे डीप लर्निंग के ऊपर भी अप्लाई किया है. तो एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन, ब्रीफ, वी आर नॉट गोइंग टू इनटू द डिटेल्स ऑफ डीप लर्निंग. आई वुड जस्ट लाइक टू इंट्रोड्यूस यू टू मोटिवेट यू टू वर्क ऑन डीप लर्निंग एंड सम अदर टेक्निक्स. आई वुड रिक्वेस्ट माय को रिसर्चर मिस एरिन टू कंटिन्यू विद दिस. हे होस्ट, इफ यू कैन प्लीज लेट मिस एरिन प्रेजेंट एंड देन मेबी आफ्टर दैट वी कैन हैव द सेशन. थैंक यू सो मच फ्रॉम माय साइड. Yes, Arin, you can carry now. Kindly allow me to share my screen. Sir, kindly. Yeah, sure. So, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Arin Amin Jalal, and today I will be discussing the second approach which we have used, which is basically convolutional neural networks or CNN, and this is an approach used for facial recognition. Erin, if you can maximize slide. Yes, yes, sir. So I'm just going to share the workflow of our CNN algorithm which we have used. As we all know that first we need to acquire the image. That is, image acquisition is an important step in the face. For the face recognition algorithm. After acquiring the image, we first need to detect the faces in the face image. All the faces in the face image needs to be detected. And for that, we have used HOG or histograms of oriented gradients so that face images can be easily, faces can be easily extracted from all, from a face image, right? After acquiring the faces, we need, we basically calculate or we basically generate 128D embeddings. Now, what are the 128D embeddings? 128D embeddings are simply 128 real valued numbers, which are which basically represent a face image. So for every face image, there will be a unique 128D real valued feature vectors, which will basically represent that face. After that, an important process is to basically train the faces. For training, we have used a triplet loss function. I will be explaining the triplet loss function in the next slide. For the face recognition, we have used KNN classification. KNN classification basically works on the finding the minimum Euclidean distance, as already it was discussed by Sir as well.
but we are basically calculating the minimum Euclidean distance between the face in the training images and the faces in the test images. After that, in order to make our recognition process more strong, we are basically using some maximum vote count. Maximum vote count basically allows us to find the face which has the most number of votes so that we can specify that this is the recognized face. After getting the recognized face, we basically just mark the attendance. Now, this workflow is for an attendance system, an application of face recognition algorithm. Therefore, I have specifically mentioned that attendance will be marked for all the students which are present in the class. And after that, we have also added a feature of delivering emails to the students or the class participants which are present in that class. Now, in order to work on recognition, we have used two main libraries, and in today's two libraries is very important if we aiming towards the convolutional neural network based facial recognition algorithm. For that, we are using two libraries, which is face recognition library and the DLib library. Now, DLib library is basically important and the most important library which plays a part in the generation of the face embeddings. And face recognition library supports the DLib library so that it can work properly. Now, this is the triplet loss function which I was talking about in the previous slide. As we can see from the example, the triplet loss function basically aims on minimizing the Euclidean distance between the anchor and the negative, anchor and the positive image. Here, anchor is this image and the positive is this image. So basically, as you can see, the distance between these two images seem to be smaller as compared to the distance between this anchor and this negative image. So basically, triplet loss works in a manner of reducing the distance between these two images and increasing the distance between these two images. So that's how training is basically done on our convolutional neural network algorithm. Now, this is the 120AD embeddings which I was talking about. As you can see, it is simply a list of real-valued numbers, which basically represents the identity of which basically represents this image, this image in particular. After that, the data set which we have used for our CNN algorithm is a sample of the training data set can be seen. We have basically worked on 10 persons, and each for every person, we are using 100 images for the training. So we have a total of 1,000 images which are being used for the training data set. For the testing, we are using group photos, and this is basically a sample of our test data set. Now, the experimental results are generated in such a manner that we are basically varying the tolerance parameter process stricter or smoother. Now, if we decrease the tolerance value below a certain optimum value, it is seen that the percentage of recognition or the results are, it seems to be getting lesser. And if we increase the tolerance value above certain value, it is seen that the results also seem to get poorer. So we have to select a certain optimum threshold value which is suitable to, in order to generate the best results. And for that, we have found out a value of 0.4. And we can see that we are getting a percentage recognition of 94.17, which is close to 95%. Now, with generating the results, we can see that our tolerance value is zero. We are getting all unknowns, even though the data set of these people is already included in the training data set. But still, putting the tolerance value of zero results in all unknowns. Increasing it to 0.4 basically results in correct recognition for the people present in the training data set, and increasing it further to one correct recognition. Basically, the concept of false positives and false negatives can be seen here, which has already been discussed by Sarovais. So, increasing the tolerance value to a value greater than the optimum results in more false positives, that is incorrect recognitions, whereas decreasing it below an optimum results in false negatives, which is the incorrect rejections. Now, as I've already told you that there are multiple
example, there are multiple applications of the facial recognition system, but we have used it specifically for the smart attendance system. And it is known that attendance in most of the institute, practice is basically practiced manually on LMS, and teacher have to, you know, call out the role of each and every student in order to mark their attendance. But with the help of our system, the process is basically more smoothed out, and the time is also less time is consumed. These are the experimental results. Further, as I've already told you, that we have been working on generating the emails for the participants present in the class. So it can be seen that for this particular image, Erin, Amara, and Muiz, which were correctly recognized, their name have already been mentioned in the emails and have been sent to all the class participants. Similarly, it can be seen that for this image, Hamad, Muiz, Erin were present in this image, and they are correctly recognized. So this is basically, I'd like to acknowledge the Department of Electrical Engineering, the Tisufa Universities, Sir Anas bin Iftikhar, and also all the DSU volunteers, which basically, you know, helped us in getting the biometrics and helped us in volunteered in order to collect the data set and basically the references. So thank you from my side. This is all. Over to you, Sir Uwais. I think it should be over to host. Thank you so much, sir. We will now like to present a little token of appreciation. Wait. Can you see my screen? Yes. We will now like to present a little token of appreciation for our esteemed speaker on behalf of all our participants and our entire organizing body. We would like to thank you humbly for joining us today and giving us for your time. It was an honor for us. Thank you so much, sir. Thank you.